ये अभी रात के 10 बज रहे हैं और ये बहरिया ऑर्चिड लाहौर के मनाजिर हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉग है। इतनी फॉग है कि बिल्कुल भी कुछ नज़र नहीं आ रहा है। इवन स्ट्रीट लाइट नज़र नहीं आ रही है। एक भी बाइक चाहते तो आपको नज़र आ रही है, सिर्फ लाइट विजिबल है और कुछ भी नहीं दिख रहा है। और ये फॉग स्टार्ट हुई है अराउंड 9 बजे से और ये इस वक्त और बढ़ती जा रही है। मज़ीद जो विजिबिलिटी है वो और कम होती जा रही है। ये भी लाइव मनाजिर हैं इसके। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे फॉग भी है और देखिए अभी बाइक स्टार्ट होगी यहाँ से बिल्कुल नीचे अपार्टमेंट से और आगे जाएंगे तो बिल्कुल बाइक नजर ही नहीं आएगी कि बाइक गई कहाँ पे। देखिए बिल्कुल इनविजिबल हो गई। तो फॉग बढ़ती जा रही है। एक लाइट नज़र आ रही है, स्ट्रीट लाइट जो हमारी लगी हुई है वो भी विजिबल नहीं है अभी यहाँ पे।